कप सिरप निशा कबल में एवं बलांगीर सहर गुरुवार विलंबित राति में 3 जन कप सिरप माफिया को धरवा सह 10,000 रु अधिक कप सिरप जबत कर पुलिस। तेज कारोबार पछरे एक लंबा रैकेट सक्रिय थिबा अनुमान कर पुलिस। सुनसान राति कांभा किछि गाड़ी चलाचल करुथिला। हठात फुल स्पीड रे गोटे पिकअप भैन मारी आसुथिला बलांगीर पटकू। पछे पछे पिछा करुथिला बलांगीर पुलिस रो एक स्वतंत्र टीम। पूरा फिल्म स्टाइल रे पिकअप वैन को अटकाई 3 जन ड्रग्स माफिया को मारी बसिथिला पुलिस। एही पिकअप वैन रे कटक रु बलांगीर को आसुथिला कप सिरप। भैन रु 10,000 रु अधिक कप सिरप बोतल जबत होईछि। तेबे अल्पेके पुलिस हाथरू खसी जाइछि मास्टरमाइंड। मैक्स पिकअप थिला सेटा एते स्पीड रे आसला जे से चाहिला कि केमिति मध्ये खसी जीवो। से ड्राइवर कोन कला आगे पुलिस ऊपर मारी जीवा को चेष्टा कला। पुलिस को मारी दे कि मध्ये से पळै जीवा पे चेष्टा कला एवं तापर क्रॉस कर गला पर हमर जो लगा हेतला बोर्ड लगा हेछ रास्ता रे चेक बोर्ड लगा हेछ सही पाखरे से सो हो गला। सही सब सेठी गोटे ट्रक थिला से ट्रक को जाई के से डेस कर देला। संगे संगे हमर पुलिस से जगह संगे संगे पहुंच गली एवं से ड्राइवर खसी पळैया को चेष्टा करथला एवं ताकू काबू कले। जिले में गत किछि दिन हेबो सक्रिय होइछंती ड्रग्स माफिया। चलित वर्ष कप सिरप को नहीं 18टी मामला होइतिबा बेले 29 जन को बांधिछि पुलिस। मालपड़ा, टिकरापड़ा, ब्राह्मणपड़ा, हाटपदापड़ा, विभूतिपड़ा, शांतिपड़ा, लाल टिग्रा, रेलवे स्टेशन बस स्टांड भली विभिन्न स्थान रे खुल्लम खुला चलिछि कप सिरप बेपार। तेबे एही कारबार रो चेर केउ जाय लंबिछि तार खोलताड़ आरंभ करिछि पुलिस। आनंदगी जी अच्छी बलांगीर सहर से बाहर रही ये ह्यूज क्वांटिटी कप सिरप पठाऊबार खबर थिला। काली कटक रु गोटे पिकअप गाड़ी रे तार जो पुराना साथी अच्छा एसोसीएट अच्छा प्रशांत खेती और अन्य मैंने धरी आसी खबर थी पुलिस टीम फर्मेसन कर इंटरसेप्ट कलु पैतला थाना सामने से इंटरसेप्ट कला समय पुलिस उपरे गाड़ी धक्का कर पड़े चेष्टा करते किंतु गोटे ट्रक रही ट्रक बाड़े गाड़ीटा बाड़े गला तो रहीगला धरी पकईलु। बेआईन कप सिरप कारबार एवं सहरर गलिकंदी आरंभ करी गाँव में पहुंची गलानी जहां पुलिस पाई मुंडबिंधार कारण पलटिछि। बलांगीर कैमरा पर्सन नूतन चिन्मय मिश्र, न्यूज 7।